समंदर से आई ऐसी रहस्यमयी आवाजें जिनकी सच्चाई वैज्ञानिक आज तक भी नहीं जान पाए हैं। दोस्तों, हमारा समंदर इस धरती की सबसे बड़ी और सबसे रहस्यमयी जगह है, जिसका 95% हिस्सा इंसानों ने आज तक भी नहीं देखा है। ऐसे में इसकी गहराई में ऐसे कई जीव मौजूद हो सकते हैं जिनकी हम कल्पना भी ना कर सके। साल 1991 में ऐसे ही एक रहस्यमयी जीव की आवाज को रिकॉर्ड किया गया था। जब इस आवाज के पैटर्न को देखा गया तो वो एक निर्धारित दिशा की ओर तेजी से बजती सुनाई दी, इसलिए इस आवाज का नाम अपस्वीप साउंड रख दिया गया। द ब्लूप, इस साउंड को साल 1987 में रिकॉर्ड किया गया था और यह आवाज समंदर में रिकॉर्ड की गई अब तक की सबसे तेज आवाज है, जिसे नोवा द्वारा रिकॉर्ड किया गया था। हैरानी की बात तो यह है कि जो भी इस साउंड को प्रोड्यूस कर रहा था वो उनकी शिप से करीब 5000 किलोमीटर की दूरी पर था।